नमस्कार मित्रों, मैं रोसलिन बोल रही हूँ और मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ अपनी कविताएँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लुत्फ़ लेंगे। अपनी एक कविता आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, दीवार के पार। और ये कविता जो है मेरी पहली किताब है, पलकों में जब गगन झपकता है, इससे ली है। तुम्हारे मेरे बीच एक ऊँची दीवार है। तुम्हारे मेरे बीच एक ऊंची दीवार है। दीवार के इस पार मैं चांद को देखती हूँ। दीवार के उस पार तुम चांद को देखते हो। देखो ना, इतनी बड़ी दीवार चांद को ढक नहीं सकी। चांद दीवार के उस पार तुम्हारा भी है। चांद दीवार के इस पार मेरा भी है। काश इसकी चांदनी से दीवार गलती और ढह जाती। और एक कविता सुनाती हूँ। धूप ढक चुका है। गंध, समीर, पानी, रंग, इन सब से दूर। गंध, समीर, पानी, रंग, इन सब से दूर। शब्द नहीं निकसते रेशम की गांचल से। एक राख का बवंडर उस ओर से पड़ती धूप को ढक चुका है। उस ओर से पड़ती धूप को ढक चुका है। कंटीले झाड़ में उलझा वस्त्र कब से छुड़ा रही हूँ। प्रश्न गहराते चले जाते हैं। खुरदरा पड़ा जीर्ण शून्य निगलता जा रहा है मेरे आस पास की हर वस्तु। एक दूसरी कविता है झंझराया कोई गीत। धूसर हुआ परिदृश्य कोई। धूसर हुआ परिदृश्य कोई विस्तीर्ण बिंदु सिमट रहा है। या कि खुलने लगा है परत दर परत। फिर झंझराया कोई गीत पलछिन प्रस्फुटित हुआ मेरे आसपास। इस पार से उस पार निमिष पिघला जा रहा निरंतर। गांझल यह सुलझे तो कैसे। दीठ भर तृषा रवहीन यामिनी सिसकती है। दीठ भर तृषा रवहीन यामिनी सिसकती है एक परिचित सी पार्थिव देह पर कि अब सांकल खुलती ही नहीं। एक कविता है कोमल दृश्य में। करारी धूप के बीच भी हल्का धुंधलका है। करारी धूप के बीच भी हल्का धुंधलका है। सुनहरा कोई पारदर्शी वस्न पसरा जाता है हर तरफ। सरसों की हहराती नाजुक गदराई डालियों पर अभी अभी उपजा एक राग अपने झीने सुंदर पंख फैला। दरख्तों, फूलों, बादलों, लहरों पर फुदकता फिरता है। चिड़िया छोटी छोटी सुनहरी टोपियां पहन कलरव करती मंडराती हैं मेरे आसपास। छुआती हैं धूप का अनछुआ ताप। दरख्तों के आर पार छायाओं पर टूटते हैं चमचमाते असंख्य तारे। और हवाओं का शोर जो बीते कई दिन से सुन नहीं पा रही मैं। हल्के पीले हरे पत्तों वाली एक मजबूत बेल धीरे धीरे सरकती मेरे निकट ठिठकी। और हवा के अगले झोंके के साथ पाजेब की तरह मेरे पांव से लिपट गई। उसके स्पर्श का कोई उत्तर नहीं है मेरे पास।
उसका एक पत्ता उचक कर दुलारने लगा मेरी हथेली, मेरी आंख से लुढ़का एक आंसू उस पर टपका कि एक बेल झटके से खुली, कि बेल झटके से खुली, सपाट बिछ गई और मैं खोई रही वहीं प्रत्युषा के उस कोमल दृश्य में, जब खुशबू भरी हवा से उसके बाल माथे पर बिखर गए थे और मुझे यूं विस्मय से निहारते पाकर वह चंचल सा मुस्काया था। किसी तल पर बतियाते हुए अक्सर तुम्हारी भाषा, तुम्हारे शब्द, तुम्हारे वाक्य, तुम्हारे अर्थ, तुम्हारी ध्वनियां टकराती हैं मुझसे और तुम और मैं एक दूसरे में झांकते कौंध जाते हैं अचानक, वैसे ही जैसे टहलते हुए अक्सर टकरा जाया करते हैं कई बार हम दोनों यूं ही टकराते हैं हमारे शब्द, टकराते हैं हमारे स्वाद, हमारे सपने, हमारे गीत और हमारा एकांत भी बहुत बार। क्या कभी तुम्हें भी लगता है मेरी तरह कि जब भी हम दोनों किसी तल पर मिलते हैं तो पा जाते हैं इतना कुछ, और कि टकराते वक्त तुम्हारे और मेरे बीच का पर्दा उघड़ जाता है। एक कविता है, हैरान भी नहीं हूं मैं, आज अपने भीतर पसरी चुप्पी देख, आज अपने भीतर पसरी चुप्पी देख, जाने क्यों हैरान भी नहीं हूं मैं, जिधर मुड़ती हूँ मेरी दृष्टि से निकलती अनगिनत डोरें जा बंधती हैं हवा मौसमों के टखनों पर, और प्रकाश के कणों पर बैठ आकाश के समुद्र पर फिसलती जा रही हूं मैं। मेरा अथाह मौन मेरी किलकारियों का शोर बनकर दिक रंध्रों को छेद रहा है। एक कविता है, युगों से। युगों से एक गीत मेरे अंतस में बसा है, युगों से एक गीत मेरे अंतस में बसा है, जब भी मैं अपने एकांत में होती हूँ उसकी झिलमिलाती कुछ पंक्ति मेरे होठों पर प्रस्फुटित हो जाती है। सुदूर एक महासागर के तट पर खड़ा कोई स्वर्णिम लालिमा से तर, जाने क्यों अस्त होते सूर्य को अश्रुपूर्ण नेत्रों से चकित देखता हुआ अविराम किसी को पुकारे जाता है, तब यही गीत एक निश्चित वक्त के आते ही घसीट लाता है उसे अपने साथ। हर पल करीब होती उसकी आहट पर दिशाओं में बज उठती है तबले की थाप, बांसुरी की निराली अनुगूंज और सहस्त्रों घुंघरुओं की झनक। एक कविता है, कितना दर्दनाक। स्वीकार पाना एक सच है कितना कठिन, कितना दर्दनाक लगे शायद नामुमकिन कि कैसे नहीं रुकती दुनिया किसी की भी विदा पर, जैसे
नहीं टूट पाता सांसों का ताना बाना, जैसे नहीं ढलता कभी आकाश का रंग किसी अनछुए अनदेखे रंग में। नहीं बदलता लहरों का प्रवाह, मौसमों के जादुई दृश्य, माटी की सौंधी गंध और अग्नि का निर्मल ताप। देखो ना, प्रकृति के इस बिरले संगीत में अपना स्वर मिलाकर समय, स्थिति, अवस्था को जीना, वो भी मुस्कुराकर, और सजना संवरना प्रकृति की ही तरह कितना जरूरी है। अंतिम कविता है, जाने कौन सा दुख। किंचित फूलों की नर्म पंखुड़ियों, हरे पत्तों पर कोई मीठा संगीत पूरे शोर से थरथरा रहा है, या कि हवा नाच रही है अपनी मस्ती में, लहर रही है छाया, धूप, लहरें हर एक झोंके पर। जाने तुम कौन से तुक की बातें करते हो। एक मृदु गंध बार बार छू जाती है मुझे, धूप का मुलायम ताप मेरे माथे पर हथेली टिकाए है, माटी के तुतलाते नन्हे कण मेरी पलकों पर आ चढ़ते हैं लाड़ में। माटी के तुतलाते नन्हे कण मेरी पलकों पर आ चढ़े हैं लाड़ में, और तुम हो कि जाने किस उदासी में खुद को सिकोड़े बैठे हो। देखो, महसूस करो इस सुवासित स्पर्श को, जिसे मैं करती हूँ महसूस। इन उन्मत्त हवाओं के हवाले स्वयं को सुपुर्द तो करो। ये सृजन के क्षण हैं, इन्हें मत गंवाओ। ये सृजन के क्षण हैं, इन्हें मत गंवाओ। तो फिर मैं ही ले चलती हूँ तुम्हें उस ओर। लो, पकड़ो मेरा हाथ, यहाँ ऊंची मचान पर खड़े हो, बाहें फैला, समूचे आकाश को भरना है अपने भीतर। यहाँ ऊंची मचान पर खड़े हो, बाहें फैला, समूचे आकाश को भरना है अपने भीतर। गहरा विषाद गहरे स्पर्शों को सहेजने की क्षमता देगा। समझ पाओगे उतनी ही गहराई से आनंद और प्रेम की सरलता, अर्थवत्ता। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलेंगे नई कविताओं के साथ। शुक्रिया।